हम कंपटीशन नहीं, हम बिजनेस करते। कस्टमर को सिर्फ माल नहीं, क्वालिटी और इज्जत देते। इसलिए लोग खुद चलकर हमारे पास आते हैं। लाखों की इज्जत कमाकर मार्केट में अपना नाम बनाया है, इसलिए मार्केट से 2 रुपया कम लेते हैं, पर क्वालिटी और इज्जत वही देते हैं। रोकने से भी नहीं रुकेगी तुम्हारी सल्तनत।